आज सुबह 11:30 बजे सियालदह रेलवे स्टेशन के सामने एक टाटा सुमो गाड़ी में भयावह आग लग गई। हालांकि आग लगने के कारणों का कुछ पता नहीं चल सका है, लेकिन आग की लपटें काफी तेज थी। आग लगने के कारण आसपास काला धुआं फैल गया था। सूचना मिलते ही दमकल की 2 इंजन मौके पर पहुंची और आग हालांकि आग के कारणों का कुछ पता नहीं चल सका है। इस हादसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है।